हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग दोस्तों। वेलकम बैक टू माय चैनल। और आज भी मैं लेके आ गया हूँ एक मज़ेदार सा प्रैंक। लेकिन आज का जो प्रैंक वीडियो है वो डेडिकेटेड है मिस्टर सुमित कुमार को, क्योंकि उन्होंने मेरे को इंस्टा पे मैसेज किया हुआ था कि ये एक प्रैंक कीजिए, जो कि आज का जो प्रैंक है वो फार्टिंग प्रैंक है। लेकिन चैलेंज क्या है ना, पारुल को ना ये फार्टिंग से ना बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है। अगर उसके सामने कोई पात पूत भी देना तो भाई वो तो मैदान छोड़ के भाग जाती है। मतलब वो लिटरली कैसे बोलते हैं ना, हेट करना, वो वैसा है उसका। लेकिन मिस्टर सुमित कुमार, हम करेंगे, हम कोशिश करेंगे करने का। कोशिश क्या करेंगे, करेंगे यार, आज फाट प्रैंक करेंगे। तो इनफैक्ट अभी आज का ना टाइम जो है बेस्ट है। इनफैक्ट ये दोपहर का टाइम है, दोपहर का क्या है यार, इनफैक्ट इवनिंग का टाइम है। दोपहर में सब सो गए थे तो इवनिंग हो चुकी है और मैं उठ चुका हूँ पहले ही। तो मैं जाके पहले ही जाके सारा कुछ अपना सेट पेट कर ले रहा हूँ, और उसके बाद दोस्तों हम खूब जोर से पादापूदी करेंगे और पारुल का रिएक्शन नोट करेंगे। तो आप वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि वीडियो बहुत ही ज़्यादा मजेदार होने वाला है जहाँ तक मुझे लगता है। और अगर हमारे वीडियो पे आप नए हैं, हमारे चैनल पे फर्स्ट टाइम आ रहे हैं, तो प्लीज़ जाके हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें और साथ साथ वो बेल नोटिफिकेशन पे दबा दें, क्योंकि उससे आने वाली सारी मजेदार वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले आती रहेंगी। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। क्या है? देख नहीं रहा क्या बाबू सोरी पीछे नाटक कर रहे हैं? क्या हो गया? क्या हो गया? सो रही है ना वो? तो सोए ना, मना कर रहे हैं क्या? क्या दिक्कत है आपको? क्या हो आप उठो गया? यार, बाहर चलो। कैसे कमरे में आप नाटक करे पड़े हैं? क्या हो गया? क्या हो गया? अरे क्या हुआ? हम नाटक क्यों आवाज निकाले पड़े हुए फालतू में? हम क्या आवाज निकाल रहे हैं? हम कौन सी आवाज निकाल दिए? सो रही है ना वो? जी वो यार, तो आदमी को गैस होगा तो आदमी निकालेगा नहीं क्या यार? तो मुंह पे निकालोगे किसी के? अजीब होती थी ना। शाम हो गया, टाइम भी थोड़ा ज्यादा है ना। अबे साले, ज्यादा गैस पास हो रही है आपकी? हो रही है तभी तो निकल हाँ, तो रही है। बाहर जाइए यार। अरे तो क्या थोड़ी फोन करके आती है? गैस फोन करके आते हैं क्या यार? अजीब बातें कर रही है, तो नेचुरल है। जानबूझ के तो कर नहीं रहे, नेचुरल है तो निकल रही है। वो ऐसा आप बाहर चले जाइए, जाइए यहाँ से। कहाँ बाहर जाए यार, सो रहे थे यार, हो गया गैस। जिस चीज से मुझे उलझन है उसी वही सब चीजें करते हैं। अरे उलझन उलझन है क्या यार? जानबूझ के कर रहे हैं क्या? और क्या कर रहे हैं आप? तो बाहर चले जाइए, जरूरी है यहीं लेटेंगे? क्या दिक्कत है यार? नाटक बचा रहे हैं फालतू का। जी हो यार तू भी। कोई काम ही नहीं है। चलो बाहर नाटक बचा रहे हैं। ऊपर बैठ के खाओ, ऊपर बैठ के। ऊपर रख लो टिफिन। खाना है? दे दो। पेट सही है? पेट में क्या हुआ है? लो सही है, गैस ही सही था। हो तभी खाना। अरे सही है यार, लूज रात मोशन में भी थोड़ी न हुआ। रखना चाहो। रात में न रखना चाहूँ, पति की गैस निकल रही है तो ये चीजें बोल रही हैं।
दूसरे को सोने में भी दिक्कत होती है। चॉकलेट वाला है क्या? ए यार क्या है? आप अंदर जाके खा लीजिए। अरे क्या स्मेल थोड़ी है कि चॉकलेट वाला है ना, चॉकलेट फ्रेगनेंस है। तो जानबूझ के नहीं कर रहे ना यार, हमको लगा सही हो गया, आ जाता है कभी कभी। क्या दिक्कत है? क्या है? कुछ है क्या? चलो अपने दवाई वाई ले ले जाके। हिंगोली वगैरह खा नहीं पा रहे हो क्या? इंगोले से हो जाएगा? बिना उसके खाए रहते तो अब खा लो जब जरूरत है तो। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। ऐसा है ना, आप ही बैठ जाओ यहाँ पर, ठीक है? पारुल क्या है? सुनो तो। बोलो। अरे आके बैठो, तो दूर से क्या बोल रही हो? हम सुन लेते हैं दूर से, समझ में आया? तो यहाँ आके बैठो ना मेरे पास। क्यों? हमें तुम्हारी बहुत याद आ रही है, मैं अकेला मत छोड़ो। हाँ नहीं, हम इतने वो नहीं कि आपकी खुशबू सूंघते रहें। हाँ, देखो नाटक मचाओ मत, मुझे भी काम करना है, समझ में आया? सुनो मेरी बात सुनो। कोई चाय पानी नहीं मिलेगी, आराम करो। अरे यार अब हल्का महसूस हो रहा है। ये सब सलम को लग रहा मूली का दोष है यार। तो क्यों खा लिए? किसी ने कहा था क्या? तब तो मूली देखते ऐसा होगा वैसे में। क्या दिक्कत है आपको? उसी में मारी जहां से निकल रहा है यार, और प्रेशर बन जाएगा यार, छीटा निकल क्या जाएगा। दिक्कत नहीं हो? से यार खत्म होगा, इसको दबाएं क्या थोड़ा सा, एक साथ भम से निकल जाएगा एकदम पूरा। आज तो लग रहा है भैया चड्डी फड्डी सब फट जाएगी यहाँ पर। मेरे आपकी फालतू बातों में मेरे पास जवाब नहीं है, ठीक है? दवाई लो और खा के अब सो जाके चुपचाप। तुमको नहीं होता क्या? नहीं, हमें फालतू काम नहीं होते हैं। शर्मा गई है। ये तो सबको होता है यार, सारे ह्यूमन बींग्स को, यार तो नेचुरल है यार, भगवान ने बनाया यार। आपकी तरह आवाज़ें नहीं निकालते रहते हैं। अब ये तो अपनी अपनी कला है। क्या बात है सर, क्या बात है सर, क्या बात, ये बात है। ऐसा है, आप ही बैठे यहाँ पर, मुझे तो बैठने का शौक नहीं अरे है। अरे जानबूझ के नहीं कर रहे हैं यार, तुम ऐसे अब मुसीबत की घटना में पति को छोड़ के जाओगी? हट रहा नहीं हट रहा है। आपने ऐसे मुसीबत में पति को छोड़ के चली जाओगी इसे तुम? मुसीबत नहीं कहते हैं, समझ में आई? जाओ ना अंदर बैठो जाके। इसे मुसीबत नहीं कहते तो क्यों भाग रही हो? जाओ ना। और ये बैठ के खुशबू सूंघते रहे क्या? देखो हमको मालूम है मेरे गैस में कभी बदबू आ ही नहीं सकती, क्योंकि सच्चा इंसान हूं मैं। अरे बाबा। अच्छा, देखो आ रही है, हट। नहीं आएगी तुम, नहीं भरोसा है? तुम यहाँ पे सर पागल रखो, नहीं हूं मैं। सर रखो, ये देखो देखो नहीं आएगी, हम बोल रहे हैं ना, तुम सर तो रखो। तुमको भरोसा नहीं हो रहा है? देखना क्या है? आई यार, तुम क्या कर रहे हो? तुम पति परेशान हो, तुम खुद उसको ऐसे क्या परेशान करें? कर रही हो। रेस्ट करो जाके, परेशान हो किस पे बैठना जरूरी है? लेटे थे तो लेटने में दिक्कत, बैठे हैं तो बैठने में दिक्कत। आप जा रहे हैं कि नहीं अंदर? अरे हम तो यहीं बैठे थे, तुम्हें बोली बाहर जाके बैठो। तो हम जा रहे हैं तो अरे सुनो ना, पति को छोड़ कहाँ जा रही हो? मेरा बाल खींचा है। ऐसा पता लग रहा है क्या मूली खाए थे? स्मेल से सब कुछ। मैं आपकी स्मेल सूंघने नहीं बैठी यहाँ पर, समझ में आया? अब तो भैया ना कोई पराठे वराठे नहीं खाने वाले हैं मूली के पर।
तो कह रहे सबसे ज्यादा स्वाद तो आप ही को आता है। हाँ, लेकिन अभी तो तुमको भी आ रहा होगा। ज्यादा ना दिमाग में से ना फालतू चलाने की जरूरत नहीं है। क्या करते यार? पारुल बात सुनो यार। क्या है यार? बात क्या है? आओ यहाँ मेरी हाँ, बात बोलो। सुनो। बात सुनो यहाँ बैठो। नहीं, हम बात नहीं सुनने बैठे हैं, हम आपकी आवाज सुनने के लिए नहीं बैठे हैं यहाँ पर। बातें सुनाई नहीं जा रही है, फालतू के आवाज निकाले पड़े हैं। बात सुनो यार। अपना काम करिए। ऐसे दुख में छोड़ता है कोई कोई दुख और वो नहीं है आपका, समझे? अंदर जाइए और अपना रेस्ट करिए। अरे अंदर बाहर कर रही हो। मैं फालतू आपके पास नहीं बैठ पाऊंगी। अपनी बीमारी सही कर लो, उसके बाद बातें सुनाते रहना सबको, समझे? सुनो तो यार। मना कर रहे हैं ना, मुझे इन सब चीजों में बड़े उलझन होती है और मुझे ये सब नाटक बिल्कुल पसंद नहीं आता। समझ में आया? बकवास। तो अभी नहीं हो रहा है ना। सुनो तो। अपना रेस्ट करो और अंदर जाके बैठो। अरे बात ही नहीं सुन मना रही कर हो। दिया ना? अब सही हो गया। हुआ हाँ, क्या? हो गया तो बहुत अच्छी बात है। बात तो बैठे रहो। अच्छा यहाँ तो। मैं अभी अपना काम करने आ रही हूँ, मैं इतनी फालतू नहीं हूँ कि आपको बैठ के आवाज। अरे यार तुम अजीब हो, बीमारी में अपने हस्बैंड को ऐसे कोई कोई छोड़ता ये है? वो तो बीमारी नहीं है, समझ में आया? तो बीमारी में तो भी तुम अपने हस्बैंड को छोड़ रही हाँ हो। ठीक है, रेस्ट करिए यहाँ बैठ के। मार तुम्हें अरे दादा सही रहे। अब कहाँ बच के जाओगी? अब तो अगर निकल भी जाए गैस हैं? अब ये तो गॉड गिफ्ट है। तुम्हें म्यूजिकल में सुना है? तुम्हें देखो एक म्यूजिकल में सुना है, अभी देखना। मार तो बता रहे हैं, बता नहीं कर रहे। रुको रुको आने वाला है, अभी देखना। नोचो नहीं, निकल जाएगी पारुल। निकल जाएगी पारुल निकल जाएगी। अरे देख देख बहुत तेज। सुनो तो। हटा यार। रुको अभी देखो बहुत स्टाइल वाला निकालेंगे। मैं मार दूंगी, बता रही मैं। रुको यार देखो अभी आने वाली है। देख अभी देखना। 1 नहीं ये समझ आया। 2 हट जाओ। अरे नहीं निकलेगी। मैं मार दूंगी, बता रही हूँ, ऐसे नाटक करना मत। अरे कुछ नहीं हुआ। तुम्हारा पति एकदम फिट है, कोई गैस वैस की प्रॉब्लम नहीं है। बनाओ तुम रात में मूली के पराठे। अरे मूली के पराठे बनाओ रात के डिनर में। आओ अभी बनाते हैं मूली के पराठे। अरे कुछ नहीं हुआ। मूंग की दाल बनेगी, वही खाओगे, समझ में आ गई? अरे हटो यार। अरे यार तुम बनाओ मूली के पराठे बनाओ बस, मेरा पेट सही है। सबकी नींदें खराब करते रहो, अपने नाटक सुनाते रहो आज सबको बैठ के, है ना? रात में भी ये करना। मूली के पराठे खाएंगे बेचारे। अरे मूली पराठे तो अच्छा। अरे मूली के पराठे बनाओ ये कुछ जानती हो तुम? मूली के पराठे बनाओ। तुम्हें मेरा हाथ छोड़ा नहीं छोड़ा यार। तुम्हें चीज दिखाते हैं, देखो ना मूली के पराठे खिलाओ ना। मैं कोई पराठे नहीं बनाऊंगी, मूंग की दाल बनेगी बस। इससे बज रहा है। हट जाओ यहाँ। अब इतना उसमें ना उंगली करो कि उधर से ओरिजिनल में निकल आए। अच्छे लगते हैं। ए सुनो ना, ये देखो मैं मार दूं, बता रही हूँ, हट एक जाओ। म्यूजिक वाला देखो, ये ज्यादा अच्छा था। अच्छा सुनो ना मेरी बात हटो, सुनो। अच्छा सुनो तुम हो ना। अब देखो अब क्या हुआ है ना, थोड़ा सा एक वाकई में बनने लगा। अब तुम ये सुनो पहले बार ये वाला। अरे दिखा तो रहे हैं, ये देखे उसका है। अब देखो तुमको डिफरेंस दिखाते, देखो ये इसका है, देखो मजा। अरे ये इसका है पगली, ये तो मजा ले रहे थे, स्पीकर पीछे लगाए हैं। अब देखो जैसे ये इसका है, ये देखो ये इसका है। अब ओरिजिनल सुनो, देखो बताना कौन अच्छा है। सुनो ओरिजिनल, अरे डिफरेंस तो बता के जाओ। तो दोस्तों आप लोगों को ये आज का मजेदार वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अच्छा लगा हो दोस्तों तो शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना चैनल को, और मिलते हैं आप सबने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।